हेलो दोस्तों, चैनल में पहली बार विजिट करते हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। चलिए अब सही वीडियो पर आए हैं। चलिए हम बताएंगे आपको ब्लूटूथ कनेक्ट भी हो गया तो आवाज़ नहीं आ रहा है। देख सकते हैं कोई भी स्पीकर हो कोई भी ब्लूटूथ हो, इसमें कनेक्ट भी हो गया, आवाज़ नहीं आ रहा है। चलिए हम 3 स्टेप बताएंगे, आप देख सकते हैं। वीडियो को पूरा आवाज़ कीजिए, आप भी करने सीख जाएंगे। चलिए घबराइए मत, आपका ब्लूटूथ ख़राब नहीं हुआ है ना आप ब्लूटूथ फेंकिएगा। चलिए 3 स्टेप बताते हैं। देख सकते हैं हम सेटिंग में आ गया है ब्लूटूथ में। देख सकते हैं मेरा ब्लूटूथ ऑन है, 100% मेरा एक्टिव दिखा रहा है। और देख सकते हैं यहाँ इसी में सेटिंग में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ तीनों, आप तीनों को ऑन कर लीजिए। फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ऑन कर लीजिए तो आपका ब्लूटूथ का आवाज़ जो रुक गया है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं। चलिए हम तीनों ऑन कर लेते हैं। आपका कोई भी फ़ोन एंड्रॉयड का है, प्रॉब्लम होता है तो आप लोग घबराइए मत। और ब्लूटूथ कहीं भी दुकान में लिए हैं तो वहाँ रिटर्न करने जाते हैं मत जाइए, आप घर में बैठ के अपना सॉल्व कर सकते हैं। कोई भी पुराना फ़ोन हो, कोई भी पुराना स्पीकर हो, कोई भी पुराना ब्लूटूथ हो, आपका कनेक्ट हो जाएगा। घबराइए मत। इस सेटिंग जो है ना कभी कभी ऑफ हो जाता है, कभी कभी ऑफ हो जाता है, इसी कारण में होता है। लेकिन आप लोग घबराइए मत, जैसे बता रहा हूँ ना, आप लोग सेम टू सेम वैसे कीजिएगा, आप लोग भी करने सीख जाएंगे। तीनों सेटिंग ऑन किए हैं, देख सकते हैं मेरा ब्लूटूथ कनेक्ट है 100% एक्टिव। आप कोई भी सॉन्ग बजाते हैं तो आपको सुनाई देगा, पहले नहीं देता था। क्यों? तीनों जो सेटिंग आपको दिखाए ना वो बंद था, इसलिए। चलिए हम नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। आप लोगों को किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।